नमस्कार दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, खबरें ये हैं कि यूपी में मानसून की दस्तक, लखनऊ समेत यूपी के कई जिलों में है बारिश। दोस्तों बता दें कि लखनऊ प्रदेश में मानसून की दस्तक के साथ ही कई जिलों में बारिश हो रही है। लगभग एक हफ्ते और बारिश होने वाली है। लखनऊ और आसपास के जिलों समेत पूर्वी यूपी में बीते 24 घंटों में लगातार बारिश हुई है। बारिश के कारण जहां गर्मी से राहत मिली है, वहीं लोगों के लिए आफत भी बनी हुई है। मौसम विभाग के निर्देशक जेपी गुप्ता का कहना है कि पूर्वी यूपी में अगले एक हफ्ते तक मूसलाधार बारिश की संभावना है। इसी के साथ ही प्रदेश के काफ़ी हिस्से में हल्की बारिश होती रहेगी। वहीं लगातार एक हफ्ते तक होने वाली इस बारिश में बीच में कुछ समय के लिए बारिश के रुकने की संभावना भी है। इस बार के मानसून से जहां धान की खेती करने वाले कुछ किसानों को फायदा होगा, तो वहीं आम की फसल और फूल की खेती को भी काफ़ी नुकसान होगा। तो दोस्तों, ये खबर आपको कैसी लगी, लाइक कमेंट शेयर जरूर करें।